conversation bahut interesting. Tell me, tell us. Well, innocent or guilty, that's the tagline. Who killed Shiraz Malik? एक murder mystery है. आप जब देखेंगे तो बहुत सारा political एक उसमें ड्रामा चलता है एंड आई थिंक इट वाज एन इंटरेस्टिंग स्क्रिप्ट टू डू आई वांट यू ऑल टू वॉच चार्जशीट बिकॉज इट इज़ वन ऑफ दो स्टोरीज दैट हैव बीन मेड इन अ डिफरेंट वे बट दिस इज वन यूनिक स्टोरी एंड दैट्स व्हाई आई थिंक वी आर पार्ट ऑफ इट आई एम पार्ट ऑफ इट बिकॉज़ दे पेड मी ओके यू हैव डिफरेंट आई जस्ट शो अप आई प्लेड द क्वीन सो आई एम अ पार्ट ऑफ इट शी इज अ क्वीन यस शी इज अ क्वीन आई प्ले हर हस्बैंड सो ही इज किंग आई एम किंग दैट्स करेक्ट no, just the script was amazing and everyone working on it was, you know, not bad to work with. I got everyone's really great to work with, him and Sikandar and Tridhar. She's lying, but it's fine. Shiv and everybody. No, it's okay. Yeah. You don't have to, it's fine. They can handle the truth. No? Yeah. You don't want to tell them the truth? No. No, she hates me. He'll beat me up. I will not. How dare you say Look this? Look at him. Violence against women. How dare you accuse me of such a thing? My sisters will appear and beat me. The experience is the same as it is in most of the work I do. It's great fun. It's the best job in the world. I think for me also it was a very different role to play. Playing a queen, you know, when you see she's like a pallu, sindoor, tikka, you think she's very like, somebody asked me she's the housewife. I said, I wish. But when you see the you know, series, you'll realize that she's a bold woman. She knows her mind and very empowered. Tough. And tough. And I think... I think you played it well too. Thank you. That's right. And she comes with royalty. She knows exactly. So when you see a power couple, you know exactly what a woman would be, you know. She's not going to be one of those who just kind of... There are some ones... I mean, there are some women who are just silent strengths to their husbands. But then there are women who know exactly what they do and they make their husbands do what they want to do. So till one point, she's a very important woman in, you know, her husband's life. And at one point in time, it changes. So for that, you need to watch Chargesheet. Ji. Sir, aapko specific cheez puchni padegi, to main specific answer bolunga. Kya kehna chahenge, matlab main... Okay, so... That's right. Aap ek politician ka aapka character hai. Yeah. So agar aap hume bata sakte hain ki... present time में ढेरों सारे politician हैं आपका कोई ऐसा favorite जिनसे आप inspired हो लगता है कि ये बहुत ही actually yeah no no कोई भी नहीं no have you seen the world my friend ये writer से पूछना चाहिए because जो writer ने actually the way she's written the story from every character she's well etched it written exactly the dialogues really well I mean the dialogues are brilliant जिस तरीके से कहानी लिखी गई है आई थिंक हर एक्टर की एक ही मतलब आई वुड से ओपिनियन होगी दैट बहुत ही अच्छे तरीके से लिखी गई है एंड वी जस्ट प्लेड आवर पार्ट्स एंड फिटेड इनटू द स्क्रिप्ट अरुणोदय जी ये कैरेक्टर करने के बाद लाइक इनोसेंट या गिल्टी फील करते हैं आप कि हां रियली दैट्स द क्वेश्चन आई फील ग्रेट ब्रो या इनोसेंट और गिल्टी हु केयर्स आई एम अमेजिंग सिली क्वेश्चन या इनोसेंट और गिल्टी ओके सो रानी जी लाइक आपसे सवाल है The more you stay away from all of that, it's better. The happier your life. Yeah, you're happier than. Yeah. Okay. ऐसे कभी feel हुआ कि like character की बात करेंगे जो हमारे story में जो king and queen है उन्हें ऐसे separate होना चाहिए क्योंकि हम देख अभी देख रहे England के जो राजा है वो भी separate रहने की बात कर रहे हैं तो ऐसे आप कभी king and queen को कभी सोचे कभी ऐसा स्टोरी के बारे में ऐसे बोल नहीं सकते क्योंकि आपको देखनी पड़ेगी आपको तो पहले कहानी देख लीजिए आप यस मतलब यू आर आस्किंग लाइक नेम लाइक वी आर लाइक किंग्स एंड क्वीन राइट नाउ वी आर गोइंग टू बी लाइक यू नो यू आर अ क्वीन या ओके यू आर अ क्वीन आई एम ओके सो टाइम की थोड़ी प्रॉब्लम है इसलिए जाते-जाते अपने फैंस को कुछ कहना चाहेंगे कि स्ट्रीमिंग हो चुका है Well, abhi tak to feedback is very nice. A lot of people have still to watch it. I think please go and watch. I mean, try and get it downloaded on Z5 and watch it and give us your opinions because it'll really matter to all of us and all the hard work that we put into it. That's right. That's it. I mean, what are you going to say? If you like the trailer, watch the show. If you like me, watch the show. If you like her, watch the show. If you don't watch the show, then to watch because it. Then you like us even more. Discover us, people. Discover us. We're amazing. All
Thank you. You're welcome. Thank you. Good luck. You too. Thank you. Same mic or change? No. X. Cool. Alright, तो सबसे पहले तो congratulations, the charge sheet streaming हो चुकी है. जी. अब बताइए कि कैसा रहा experience? एक हमें जितना हमने trailer में देखा है कि एक cop का character है आपका. CBI का वो. तो थोड़ा सा अगर आप बता सके कि कैसा रहा? नहीं, बहुत अच्छा लगा. शशांक सर के साथ काम करने में, शशांक शाह जो director हैं उनके साथ काम करने में बहुत ही अच्छा लगा. बहुत अच्छे इंसान हैं पहले तो that is the main thing. The people that you work with, जो लोग अगर अच्छे हैं और आपकी किस्मत हो, अच्छी किस्मत हो कि आप अच्छे लोगों के साथ काम कर सकते हैं, इज़ द मोस्ट इम्पॉर्टेंट थिंग. बाकी रिजल्ट तो हमारे हाथ में है नहीं, बट इनके साथ काम करने में बहुत अच्छा लगा. अरुणोदय के साथ काम करने में बहुत अच्छा लगा. यू हर्ड मी टेक योर नेम ना? तो अच्छे दोस्त बने और एक्सपीरियंस बहुत ही अच्छा था. इनोसेंट और गिल्टी? मैं इनमें से, मैं तो हमेशा गिल्टी हूँ. आपका फेवरेट गिल्टी? मैं गिल्टी हूँ. अच्छा, और अगर इनमें से कुछ चूज करना हुआ तो क्या चूज करेंगे? गिल्टी. गिल्टी खुद के लिए. मुझे शो के बारे में नहीं पता, मैं बता नहीं सकता ना, फिर क्या फायदा. आप लोग प्लीज जाके जरूर देखिएगा, सारे 8 एपिसोड आ गए हैं बाहर. Z5 को सब्सक्राइब करके प्लीज देखिएगा. जी देखिएगा, जाके देखिएगा जी. CBI के बाद अगर हम बात करें तो ऐसे बहुत सारे उनके ऊपर इल्जाम ऐसे लगते रहते हैं. इन रियल लाइफ में भी बात करें, ऐसे आपकी आपके कैरेक्टर की भी बात करें, सो कैसे हैंडल करता है ये जो कैरेक्टर है आपका, उसे कैसे हैंडल करता है कि हमेशा कई सारे अरे CBI ने तो ये कर दिया, CBI ने उन्हें अरेस्ट कर लिया, CBI ऐसा करता है, CBI उनके घर में घुस के उनको पकड़ के लेके आया, जबकि कोई अगर किसी ने वैसे गलती की है तो घर में घुस के पकड़ के लाएंगे ही लाएंगे ना. तो यहाँ पे भी हैं काफ़ी सारे सीन्स जहाँ पे रेड करते हैं, बट CBI भी बिना वारंट के कुछ नहीं कर सकती. तो अगर किसी के घर में गई है तो CBI को ज़रूर वारंट मिला होगा. कोई ऐसे किसी के घर में नहीं घुस सकता, तो बिना वारंट के तो कुछ नहीं होता. बाकी मेरा प्रेपरेशन इस रोल के लिए, आप प्रेपरेशन पूछ रहे हैं कि क्या है कि ऐसे ही पूछ रहे हैं? नहीं, पहले तो ये क्योंकि रियल लाइफ में भी हम देखते हैं. नहीं, मैं तो एक्चुअली इसे CBI को ब्लेम बहुत किया जाता है, इसलिए मैंने आपसे पूछा कि क्या आपका कैरेक्टर है. नहीं, आप यहाँ पे भी देखेंगे इंटरेस्टिंग है, कुछ ऐसे ही प्रियंका जी ने लिखा हुआ है जहाँ पे ब्लेम पड़ जाता है CBI पे कुछ जगहों पे. बट जो ब्लेम लोगों पे करते हैं लोग, अब किसी पे कुछ कोई ना कोई चीज़ के लिए लोग ब्लेम करना चाहेंगे ना, अगर सीरियस मामला है. जैसे कि अगर पति और पत्नी की शादी हुई और डिवोर्स हो रहा है तो पत्नी अपने पति को ब्लेम करेगी और शायद पति अपने पत्नी को ब्लेम कर दे. तो उस हिसाब से वो लाइफ है. बट मैंने एक्चुअली ये कैरेक्टर को शशांक सर के साथ ही बनाया. मैं इसको पढ़ते गया तो इसे थोड़ा, ये अब क्या है कि ये शो है तो शो के लिए भी हल्का सा इंटरेस्टिंग कुछ कर लेते हैं हम लोग. तो इसके भी काफ़ी सारे कुछ न्यूएंसेस हैं जो इस जैसे सोचता है या कुछ करता है तो अपने हाथ के साथ कुछ करता है, अपने कान के साथ खेलता है. तो उस हिसाब से इसको फॉर स्क्रीन बनाया गया. एंड पॉलिटिशियन भी दिखाए गए हैं इसमें आपके दोस्तों. जी, ऐसे एज एन पॉलिटिशियन के साथ में कैसा रहा एक्सपीरियंस? लाइक जब वो पॉलिटिशियन एक्चुअली तो है नहीं. हाँ, इसलिए. हाँ, तो उसके साथ काम करने में बहुत अच्छा लगा. बहुत अच्छा एक्टर है, बहुत अच्छा को स्टार है, बहुत अच्छा को एक्टर है. बहुत इंपॉर्टेंट होता है जब आप एक्टिंग कर रहे हैं कि जैसे मैंने कहा कि क्योंकि एक्टिंग अकेली चीज़ नहीं होती, सब लोगों का उस जब आप कुछ बना रहे हैं तो बहुत पूरे टीम का इनपुट होता है, स्पॉट बॉय से लेकर डायरेक्टर तक, जो कि डायरेक्टर सबसे सीनियर है, जो एक्चुअली डायरेक्टर का बच्चा होता है. सबसे ज़्यादा हक किसी भी चीज़ पे डायरेक्टर का होता है क्योंकि वो बनाते हैं, फ्रेम उनका होता है. बट यू ऑलवेज नीड पीपल जो कोलैबोरेटिव हो, जो कोलैबोरेशन के साथ काम कर पाए. तो अरुणोदय के साथ मुझे बहुत अच्छा लगा, सबके साथ जिनके साथ भी काम किया बहुत अच्छा लगा. मैं इसलिए अरुणोदय का भी नाम लेता हूँ क्योंकि मेरे साथ उसके साथ ज़्यादा काम था. तो बहुत ओपन है. क्या होता है कि जब एक्टिंग करते हैं लोग तो एक दूसरे को सजेशंस दे सकते हैं, ओपिनियन दे सकते हैं. कुछ लोग शायद ना ले पाए, वो बिल्कुल ठीक है, बट हम दोनों के बीच में वो केमिस्ट्री अच्छी थी कि वो भी मुझे कुछ कह देता, मैं सुन लेता, मैं भी उसे कुछ कह देता, सुन लेता. क्योंकि क्या एक्चुअली इवेंचुअली क्या कर रहे हैं, हम सीन बना रहे हैं. सीन खुद के लिए नहीं होता, सबके लिए, वो फेम के लिए होता है. साल 2020 की शुरुआत हो चुकी है, इसी साल हम आपकी एक बहुत ही बड़ी फिल्म सूर्यवंशी भी देखने वाले हैं. एंड नाउ OTT प्लेटफॉर्म पर भी आप
आ रहे हैं जी. अब OTT प्लेटफॉर्म हम देख रहे हैं बहुत ही ह्यूज हो चुका है हमारे इंडियन मार्केट में. हर कोई पसंद भी कर रहा है, हर कोई इससे जुड़ भी रहा है. आप कैसे देखते हैं इस प्लेटफॉर्म को, कैसा रहा आपका इस प्लेटफॉर्म पर शूटिंग करने का, कैसा होता है एक्सपीरियंस? देख, शूटिंग में तो कोई फ़र्क नहीं है, शूटिंग तो सेम ही है. दिन शायद ज़्यादा होंगे क्योंकि ड्यूरेशन लंबा है. फ़र्क शो बनाने में और फिल्म बनाने में यही फ़र्क है कि ड्यूरेशन एक 9 घंटे का होगा क्योंकि 9 एपिसोड है, या फिर 6 घंटे का होगा और एक पिक्चर है जो कि 1.5 घंटे की है. फ़र्क तो उन दोनों में यही है बस. ये प्लेटफॉर्म और ऐसे काम के लिए बहुत लोगों को काम मिला है, बहुत लोगों को मौका मिला है. एक्टर्स को एक्टिंग करने का काम मिलता है, राइटर्स और दिखेंगे, टैलेंट डिस्कवर होगा. इसे आप IPL जैसे सोच लो. ओके, जैसे कि वहाँ पे कितने अच्छे क्रिकेटर्स को, जिनको कभी शायद मौका ना मिले लाइफ में, पर वहाँ से कमाल के भी निकल के आ जाएंगे क्योंकि टैलेंट दिखेगा. तो बट सबसे मेन चीज़ एक्टर के लिए होता है कि वो बिजी रहे, तो और किसी के लिए भी रहे कि वो काम में बिजी रहे. तो आई थिंक ये बहुत ही अच्छा चीज़ है कि लोगों को मौका मिल रहा है. हालांकि शूटिंग में कोई फ़र्क नहीं है, शूट वैसे ही होता है. ये प्लेटफॉर्म कैसे देखते हैं आप, लाइक और भी जुड़ना चाहते हैं आप ऐसे प्लेटफॉर्म से, लाइक OTT प्लेटफॉर्म है, बहुत सारे चीजें ला रहा है. जी जी बिल्कुल, की बात करें. नहीं बिल्कुल बिल्कुल, Z5 तो कमाल के शोज बनाता है और मैं बिल्कुल काम करना चाहूँगा. स्क्रिप्ट अगर मेरे साथ कनेक्ट हुए, अगर मैं स्क्रिप्ट के साथ कनेक्ट हुआ, बिल्कुल काम कौन नहीं करना चाहेगा. मैं तो चाहता हूँ कि 365 में से 365 दिन मैं काम करूँ. जी जी. और इसके अलावा ये जो प्रेजेंट टाइम में हमारे कंट्री में जो कुछ भी हो रहा है, जो हालात हैं, लाइक हम देख रहे हैं ढेरों सारे प्रोटेस्ट हो रहे हैं आए दिन, JNU में जो हो रहा है, एंड जब आप एज एन एक्टर आप इन सारी चीज़ों को देखते हैं तो कैसे, लाइक कैसे हैंडल करते, कैसे क्या टेक होता है आपका इन सारी चीज़? मैं जेन्युइनली आपको बताऊँ, मैं पेपर नहीं पढ़ता और मैं न्यूज़ सुनते होंगे आप. मैं न्यूज़ नहीं देखता, सुना है, बट भगवान की कृपा है कि मैं काम कर रहा हूँ. अभी फ़िलहाल 2 और शो चल रहे हैं मेरे, और सूर्यवंशी की शूटिंग भी बची हुई है. तो एक्चुअली मैंने इसके बारे में लेंथ में पढ़ा नहीं है, तो मैं जानता नहीं हूँ कि मुद्दा एग्जैक्टली क्या है. बेसिकली थोड़ा बहुत सुना हुआ है, बट जब तक मैं नॉलेज नहीं रखता ना किसी के बारे में, तो उसके बारे में मैं कॉन्वर्सेशन नहीं कर सकता, क्योंकि आधा नॉलेज के साथ इज़ डेंजरस. अगर पूरा आइडिया हो ना तो उसके बारे में मैं बात कर सकता हूँ. और मेरा ये दूसरा चीज़ भी मानना है कि दुनिया में सिर्फ 15 लोग ना दुनिया चला रहे हैं एक कमरे में, और हम लोग को सच नहीं पता. टू बी ऑनेस्ट, लोग कुछ भी बेचेंगे, हम कुछ भी खाएंगे, तो सच एक्चुअली हम लोगों को नहीं पता. न्यूज़ को भी शायद ना पता हो सच क्या है. करेक्ट. ये 15 लोग हम लोग को बिजी रख रहे हैं. तुम लोग करते रहो, दुनिया के लोग झगड़ो, डरे हुए रहो, फ़ायदा किसी और का हो रहा है. बट मैं जानता नहीं हूँ, इसलिए मैं इसके बारे में कुछ ज़्यादा बोल नहीं सकता. चलिए, हमने स्टार्टिंग में बात की थी सूर्यवंशी की, जितना मैंने सुना कि फर्स्ट शेड्यूल खत्म हो चुका है. नहीं, फिल्म खत्म हो चुकी है ऑलमोस्ट. ओके, अभी बस मेरे 2-4 दिन बचे हुए, 3 दिन बचे हुए हैं गोवा में, और फिर फिल्म रैप है. कैसा रहा आपका एक्सपीरियंस? कमाल है, रोहित शेट्टी की फिल्म इतनी बड़ी फिल्म है, रोहित शेट्टी की फिल्म इतनी बड़ी फिल्म होती है, स्केल इतना बड़ा है, जितना आप सोचें उससे डबल ही है. मज़ेदार सेट है, बहुत मज़ा आया कीपा जी के साथ काम करने में. मेरे 10 दिन का काम बैंकॉक का था, जहाँ पे एक लंबा चौड़ा चेस सीक्वेंस हुआ कीपा जी और मेरे बीच. बहुत मज़ा आया यार, ऐसे फिल्म में मैं चाहूँ कि मैं हमेशा करते रहूँ. इतनी बड़ी फिल्म है, रोहित शेट्टी सर कितने कमाल के डायरेक्टर हैं. बहुत मज़ा आया. सो आप हमेशा माने कि आपको भी इंतज़ार है शशांक शर्मा डायरेक्टर साहब. हाँ, क्या समय से माने कि आपको भी इंतज़ार है इस फिल्म का, बेसब्री से? जी बिल्कुल बिल्कुल, आई एम श्योर पूरी देश की तरह मुझे भी इंतज़ार है इस फिल्म के लिए, बिल्कुल. एंड फाइनली द चार्ज सीट जी स्ट्रीमिंग हो चुकी है, अपने फैंस के लिए क्या कहना चाहेंगे आपकी? पहले तो मैं बहुत खुश हूँ कि जो भी मेरे फैंस हैं थैंक यू कि आपने इतना प्यार दिया है. प्लीज़ जाके देखेगा, बहुत मज़ा आएगा, बहुत इंटरेस्टिंग और इंट्रीगिंग शो है. आप बिल्कुल डिसअपॉइंट नहीं होंगे. Z5 पे आप सब्सक्राइब करिएगा और 8 के 8 एपिसोड जितनी जल्दी हो सके देख लीजिएगा. क्या बात, थैंक यू जी. थैंक यू सो मच. थैंक यू सो मच ब्रदर. थैंक यू.